स्पीकर लाइन को चलाने के लिए हमें कितने वोल्ट चाहिए? वो चाहिए हमें 1 वोल्ट से। हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। आपका हमारे चैनल रिपेयर्स 9795 में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले स्पीकर के बारे में। हमारे मोबाइल में जो स्पीकर लगा होता है वो कैसे वर्क करता है, उसकी लाइनें कहाँ से आती है, उसको कैसे ट्रेस करें, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा पूरी डिटेल के साथ। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, जो हमारे भाई मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स सीखना चाहते हैं, सॉफ्टवेयर, आईसी रिबोलिंग, ऑल सभी यानी बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक, वो लोग हमारा आरपीपी इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ की फीस 21,000 रुपए है, रहना खाना फ्री है, जो कि हमारे अलीगढ़ में है। ठीक है दोस्तों, अलीगढ़ यूपी में। और ऑनलाइन हमारी 2100 रुपए फीस है जो इसमें चल रही है। ठीक है दोस्तों, तो इस नंबर पे कांटेक्ट करें, दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं और उनसे बात कर सकते हैं सर से, और अपनी सीट बुक करा सकते हैं। तो आइए बात करते हैं स्पीकर के बारे में। ठीक है दोस्तों, ये हमारा कैसे वर्क करता है। ठीक है दोस्तों, और इसमें क्या प्रॉब्लम आती है, कभी हमारी मोबाइल में फटी फटी आवाज आती है, कभी हमारा स्पीकर यानी आवाज नहीं देता सही से, क्या प्रॉब्लम आती है, कहाँ से, वो सारी डिटेल मैं आपको समझाऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारा जो स्पीकर होता है, एंड्रॉइड फोनों में अब इस प्रकार का स्पीकर आता है जो कि बोर्ड में लगा होता है। उसमें 2 पॉइंट होते हैं। कीपैड में गोल आता है, थोड़ा लंबा भी आता है, कई प्रकार के आते हैं स्पीकर। ठीक है दोस्तों, उनके बारे में बता रहा हूं। तो एक होता है इसमें प्लस, एक होता है माइनस। ठीक है, तो ये हमारे पॉइंट है जहां पे हमारा स्पीकर लगाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद ये लाइन हमारी यहां से निकलती है और यहां पे हमें डायोड देखने को मिलते हैं, जो कि एक तरफ से ग्राउंड होते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में यहाँ पे हमें कैपेसिटर भी मिल सकते हैं, जो एक तरफ से ग्राउंड हो गया। उसी प्रकार से इसमें भी ये लाइन में हमें डायोड देखने को मिलते हैं, जो एक तरफ से ग्राउंड होते हैं। इसमें भी कैपेसिटर देखने को मिलते हैं, जो एक तरफ से ग्राउंड होते हैं। ठीक है दोस्तों, ऐसे भी मिल सकते हैं। और किसी किसी में क्या होता है कि आपको जैसे यहाँ पे पहुंचेंगे तो आपको कॉइल मिलेंगी या 50 ओम से नीचे का रेजिस्टेंस मिलेगा। ठीक है दोस्तों, ये लाइन यहाँ पे। उसके बाद में जैसे ये लाइन आगे निकलती है तो हमें एक दोनों लाइनों के बीच में यानी पैरेलल में एक कैपेसिटर मिलता है। ठीक है दोस्तों, ऐसे कैपेसिटर मिलेगा। उसके बाद में ये लाइन यहाँ से निकलने के बाद आगे कुछ और कंपोनेंट मिल सकते हैं। ये हमें कॉइल मिल गई, उसके बाद में ये लाइन हमारी आईसी के अंदर चली है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा स्पीकर हो गया। यहाँ से कुछ कंपोनेंटों के होते हुए, इस कैपेसिटर से, इस कॉइल से होते हुए हमारी आईसी के अंदर लाइन चली जाती है स्पीकर की। स्पीकर हो या रिंगर हो, दोनों में सेम ही होता है। ठीक है दोस्तों, उसमें ये आईसी जो है, किसी में आपको पावर आईसी मिलेगी, किसी में आईडियो आईसी मिलेगी, किसी में आपको सीधा ये सीपीयू से लाइनें आती हैं। ठीक है दोस्तों, और किसी किसी में क्या होता है, एक लाइन आपकी आईडियो आईसी में जा रही है तो दूसरी आपकी पावर आईसी में जा रही होगी, सीपीयू में जा रही होगी। ठीक है दोस्तों, तो ये लाइनें आगे आपको ट्रेस करनी है कि ये लाइनें हमें कहाँ जा रही है। मैं इसका सोल्यूशन आपको दे रहा हूँ कि कंपोनेंटों से भी क्या प्रॉब्लम आ सकती है। कभी कभी क्या होता है, हमारा स्पीकर वर्क नहीं करता है, तो उसकी वजह ये भी हो सकती है, जैसे ये कॉइल हमारा लगा हुआ है, ये कॉइल, तो ये बीच से शॉर्ट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, ये बीच से शॉर्ट हो जाता है तो ये हमारा वर्क करना बंद कर देता है। तो इसको हम कैसे चेक करेंगे कि हमारी लाइन कौन सी खराब है, क्योंकि जब स्पीकर लगा होगा तो यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे रीडिंग आएगी। ठीक है, वैल्यू आएगी, और इस तरफ भी वैल्यू आएगी, क्योंकि स्पीकर लगा हुआ है। तो इसको हमें ट्रेस करने के लिए स्पीकर अपना निकाल लेना बाहर। ये हमने स्पीकर निकाल दिया। ठीक है दोस्तों, ये स्पीकर हमारा अलग हो गया और ये लाइनें अलग हो गई। तो हम जब चेक करेंगे तो यहाँ पे हमें अपने मल्टीमीटर लेना है, मल्टीमीटर को डायोड एंड पे सेट करना है। तो लाल प्रोब हम ग्राउंड करेंगे पीसीबी में कहीं भी, और यहाँ पे चेक करेंगे कि हमारी वैल्यू आ रही है तो जीआर आ रहा है। अगर जीआर आ रहा है तो ये लाइन ओके है।
अगर जीआर नहीं आ रहा है तो शायद इसमें चेक करना है कि ये कॉइल शॉर्ट नहीं है या फिर ये कॉइल शॉर्ट तो नहीं है। जब ये जीआर नहीं आ रहा है, वैल्यू नहीं आ रही, तो हमें अपनी पहले ये लाइन चेक करनी जिस लाइन में हमारा जीआर वैल्यू नहीं आ रहा है। अगर कहीं भी ये मान लीजिए भी शॉर्ट है, ठीक है, ये शॉर्ट है, तो जब हम इस तरफ चेक करेंगे, पहले यहाँ से आईसी से जब स्टार्ट करेंगे तो हम इस तरफ जब चेक करेंगे, यहाँ पे वैल्यू आएगी, इस तरफ नहीं आ रही तो हमारी ये कॉइल खराब है। तो क्या करेंगे, हम यहाँ पे जंपर भी लगा सकते हैं, ठीक है दोस्तों, और इसमें हम अपनी कॉइल भी लगा सकते हैं। कॉइल लगाने का मतलब ये होगा कि कॉइल का काम होता है, कॉइल और कैपेसिटर, इन दोनों का काम क्या होता है, इन दोनों का काम होता है वॉइस को फिल्टर करना, वोल्टेज को फिल्टर करना, ठीक है दोस्तों। ये हमारी वॉइस को भी फिल्टर करते हैं। कभी कभी होता क्या कि हम मोबाइल में हमारे स्पीकर की आवाज भरभराहट की आती है, स्पीकर हमारा सही होता है, हम लोग चेंज करते हैं तब भी हमारे स्पीकर सही से वर्क नहीं करते। तो इसमें होता क्या है कि इसमें जब हम ये हटा देते हैं कॉइल, या ये जैसे कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पे, ये कैपेसिटर लगा हुआ है, इस कैपेसिटर से क्या होता है, ये हमारे वॉइस को दोनों तरफ से फिल्टर करता है। और जितनी इसके अंदर यानी मान लीजिए गंदगी कह लीजिए, कण कह लीजिए, जो भी खराब कण होते हैं वो इसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाते हैं, ठीक है दोस्तों। ठीक है, ये तो आ गई हमारी वैल्यू का नाम। और कभी कभी क्या होता है कि हमारा ये जो लाइनें हैं शॉर्ट हो जाती है, काम नहीं करती हैं, तो हम नहीं जान पाते कि हमारा आईसी खराब है या क्या, ये ग्राउंड से बजने लगती। तो हमें सबसे पहले चेक करना कहीं ये डायोड हमारा शॉर्ट तो नहीं होगा जिसकी वजह से लाइन आपस में बीप दे रही है, ठीक है दोस्तों। कहीं कैपेसिटर शॉर्ट नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। ये इन कंपोनेंटों से प्रॉब्लम हो सकती है। और जब हमारी ये दोनों लाइनें आपस में शॉर्ट दिखे, ये एक प्रोब हम जब बजर रेंज पे लगा के एक प्रोब यहाँ पे लगाते हैं और एक प्रोब यहाँ पे लगाते हैं, तो ये आपस में बीप देती है, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा जो कैपेसिटर लगा होता है बीच में फाइलर में, ठीक है दोस्तों, ये कैपेसिटर हमारा अगर आपस में शॉर्ट हो गया तो ये लाइनें हमारी आपस में बीप देगी, ठीक है दोस्तों। तो हम इस कैपेसिटर को निकाल लेंगे और हमारी ये प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। और हाँ दोस्तों, ये आपस में एक कारण और होता है जब हमारी ये लाइनें बीप देती हैं, जब ये स्पीकर इस पे लगा होता है, क्योंकि ये जो इसके अंदर कॉइल होती है, ठीक है दोस्तों, गोल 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 लिपटी हुई होती है, तो वो आपस में बीप देती है, ठीक है दोस्तों। इसलिए इस वजह से भी बीप दे रही। तो हमें इस सर्किट को जब चेक करना है तो हमें स्पीकर को निकाल के ही चेक करना है, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं ये हमारा सर्किट चलेगा तो कितने वोल्टेज से चलेगा। तो दोस्तों ये हमारा सर्किट 1 वोल्ट से 2 वोल्ट के बीच में चलता है, ठीक है दोस्तों। अगर इस पे ज्यादा वोल्टेज आते हैं आईसी से, तो ये क्या करते हैं, डायोड जो हमारे लगे होते हैं ये हमारे फिक्स वोल्टेज के लिए लगाए जाते हैं। यानी इसमें जो डायोड मिलेंगे आपको वो जीनर डायोड देखने को मिलते हैं, जो कि जीनर डायोड का काम है फिक्स वोल्टेज, यानी वोल्टेज को ये फिक्स करके भेजते हैं। और ये जो हमारे कॉइल और कैपेसिटर लगे होते हैं ये हमारे वॉइस को फिल्टर करने के लिए, वोल्टेज को फिल्टर करने के लिए लगाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमें ट्रेसिंग करनी है। अब हम बताते हैं ट्रेसिंग करनी कैसे करनी है हमें अपनी स्पीकर लाइन की। बहुत से लोगों को ट्रेसिंग करनी नहीं आती, तो ट्रेसिंग करने के लिए हमें क्या करना है, अपना मीटर बजर रेंज पे सेट करना है, ठीक है दोस्तों। और एक प्रोब यहाँ पे रखना है। मान लीजिए हमको पहले इस लाइन की ट्रेसिंग करनी है कि लाइन कहाँ जा रही है, तो जब हम यहाँ पे अपना प्रोब रखते हैं इस पॉइंट पे, प्लस पॉइंट पे, तो हमें आगे चेक करना है किस कंपोनेंट में बीप दे रहा है। यानी जहां तक ये बीप देगा जिस कंपोनेंट तक, यानी वो लाइन वहां तक उसी सेक्शन की है। यानी स्पीकर की अगर ये लाइन प्लस वाली चेक कर रहा है, अगर ये मदरबोर्ड में जहां भी बीप देगा, यहां से अगर ये लाइन ग्राउंड नहीं है तो जहां भी बीप देगा वो उसी की लाइन, ये ट्रेसिंग का। यानी अगर सोचा जाए इस तरह हम अपने मदरबोर्ड में किसी भी सेक्शन की ट्रेसिंग कर सकते हैं। ट्रेसिंग करने के लिए हमें बजर रेंज पे मीटर को सेट करना होता है, 20 के द्वारा हम ट्रेसिंग कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। स्पीकर लाइन को चलाने के लिए हमें कितने वोल्ट चाहिए, वो चाहिए हमें 1 वोल्ट से 2 वोल्ट तक इसको करंट चाहिए, यानी वोल्टेज चाहिए, तब हमारी ये स्पीकर लाइन वर्क करती है, ठीक है दोस्तों। ये हमारे जो वोल्टेज आते हैं कब आते हैं, जब हमारा स्पीकर बज रहा होगा। यानी हम जब स्पीकर को बजाते हैं, यानी कोई भी गाना लगाते हैं, ये कॉल आती है, तब ये स्पीकर हमारा वर्क करता है। वोल्टेज हमें तभी देखने को मिलेंगे। अगर ये वोल्टेज नहीं आ रहे तब भी हमारा स्पीकर वर्क नहीं करेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारे कभी कभी क्या होता है, वैल्यू आती है लेकिन वोल्टेज नहीं आते। तो इसका कारण क्या होता है, जैसे मान लीजिए कॉइल लगी है, कॉइल अंदर से शॉर्ट हो जाती है, ठीक है, तो वैल्यू दे देती है लेकिन वोल्टेज को नहीं देती। जैसे लोड पड़ता है तो वो
वोल्टेज नहीं देती। ठीक है दोस्तों, तो हमें सबसे पहले इन दोनों यानी यहाँ पे रेजिस्टेंस भी आपको मिल सकता है, कॉइल भी मिल सकती है, तो इन चीजों का विशेष ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों।